बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ साथ दोस्त भाई खैरियत से होंगे। माशाल्लाह आज मेरे पास नाची बच्चे खड़े हैं, बहुत ही खूबसूरत और लाजवाब चीज़ें हैं। इनमें 2 मेल है और 2 फीमेल है। ज़बरदस्त चीज़ें हैं, बेहतरीन है। ये जो बड़े खड़े हैं इनकी एज तकरीबन 2.5 माह की है, और ये छोटे जो खड़े हैं ये तकरीबन 2 माह के करीब ही हैं। माशाल्लाह ये चीज़ें आप देख सकते हैं, बेहतरीन चीज़ में ज़बरदस्त चीज़ें हैं, प्रिंट ज़बरदस्त है। अगर किसी भाई को भी ज़रूरत हो, माशाल्लाह ज़बरदस्त चीज़ें हैं, बेहतरीन क्वालिटी वाली। अगर किसी भाई को भी ज़रूरत हो तो रब्ता करें, आपको बिल्कुल मुनासिब रेट में मिलेंगे। ये देखें मेरा भाई, ये चीज़ें हैं, बेहतरीन चीज़ें खड़ी हैं। ये देख लें माशाल्लाह, इनके टोरा देखें, बेहतरीन माशाल्लाह माशाल्लाह। ये चीज़ें आप देख सकते हैं, बेहतरीन चीज़ें हैं। इनको टोरा लगता है माशाल्लाह। अगर किसी भाई को भी ज़रूरत हो तो वो रब्ता करें, आपको बिल्कुल मुनासिब रेट में मिलेंगी। माशाल्लाह 2 मेल हैं और 2 फीमेल हैं। बेहतरीन चीज़ें हैं, ज़बरदस्त रेट बिल्कुल ही मुनासिब होगा। माशाल्लाह ये वाली जो खड़ी है अब वाइट और ब्लैक में, ये फ़ीमेल है। बाकी जो है ना ये आपको अलग अलग से भी दिखाते हैं चीज़ें। माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ें, ज़बरदस्त चीज़ें हैं। अब ये चीज़ें देख सकते हैं माशाल्लाह। इन्हें टोर रहा घास हट तो ये देखें भाई, ये देखें चीज़ें माशाल्लाह। ये घास वगैरह सब कुछ खाने पीने वाले हैं, बेहतरीन चीज़ें हैं। ये देखें माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ें, बेहतरीन है। ये नाची बच्चे बिल्कुल मुनासिब रेट में, रेट बिल्कुल मुनासिब है, चीज़ें अच्छी हैं। इन्हें को एक गोदावरी से पकड़ के दिखा ला माशाल्लाह। ये देखें मेरा भाई, ये नंबर 1 पे फीमेल खड़ी है, ठीक है ना। ये चीज़ आप देख सकते हैं, ये ज़बरदस्त चीज़ है माशाल्लाह, बनने वाली काफ़ी ज़बरदस्त प्रिंट में, बहुत ही खूबसूरत और लाजवाब चीज़ है। ये चीज़ आप देख लें मेरा भाई, और आपको और भी दिखाते हैं माशाल्लाह। इसकी दूसरी साइड भी दिखा देते हैं। ये चीज़ देखें माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ है। भी दिखा रहा माशाल्लाह। ये नंबर 2 पे ये भी मेल आ रहा है, इसकी एज तकरीबन 2.5 माह से ऊपर की हैं। ज़बरदस्त चीज़ें, बेहतरीन है। ये चीज़ भी देख लें आप। अगर जोड़ी चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, अगर चारों एक साथ चाहिए तो वो भी मिल जाएगा माशाल्लाह। ये जोड़ी आप देख लें मेरा भाई, ये जोड़ी है। ये देखें लाजवाब चीज़ें, बेहतरीन कलर में, बहुत ही खूबसूरत हैं माशाल्लाह। वो भी वाला दिखा रहे, बस वो भी जोड़ी दिखा रहे माशाल्लाह। ये भी जोड़ी है, ठीक है ना। ये पहले वाला मेल ले ला उरला, ये वाला मेल है, और वो वाली जो है ना फीमेल है। ये तकरीबन 2 माह से थोड़े करीब ही हैं माशाल्लाह। ये चीज़ें भी आप देख लें मेरा भाई, ज़बरदस्त चीज़ें हैं, बेहतरीन। घास वगैरह सब कुछ खाने पीने वाले हैं। ये देखें नकटोरा माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ें हैं माशाल्लाह। मैंने चारों इकट्ठे खड़ा जा माशाल्लाह। ये देखें ज़बरदस्त चीज़ें। ये अगर चारों किसी भाई को भी ज़रूरत हो, आपको रेट जो है ना मैं बता दूंगा। रेट बिल्कुल मुनासिब ही होगा, बिल्कुल मुनासिब रेट में होंगे।